हुजूर फरमाने लगे, अल्लाह कयामत के दिन अपने बंदों से सबसे पहला सवाल ये फरमाएगा, क्या तुम मेरी मुलाकात को पसंद करते थे? ओए होए होए, क्या तुम्हारा मिलने को जी चाहता था? तुम्हारा दिल करता था मुझसे मिलने को? फरमाते बंदे अर्ज करेंगे, मालिक बड़ा दिल करता था। अल्लाह फिर पूछेंगे, क्यों दिल करता था तुम्हारा? दिल करता था तो क्यों करता था? करेंगे, मालिक इसलिए कि हमें उम्मीद थी कि तू माफ भी कर देगा, रहमत भी फरमाएगा। हुजूर फरमाते हैं, फिर रब फरमाएगा, मुझ पर वाजिब है, मैंने अपने करम से वाजिब कर लिया है कि आज तुम्हें जन्नत अता करूंगा।